दोस्तों इस बूढ़ी माँ के पास में कंगन नहीं होते, तभी वहाँ पे दूसरी बूढ़ी माँ आती है, उसको कंगन दिखाने लगती है, मगर जब उसे मांगती है तो उसको नहीं देती है। ये सब होते हुए बूढ़े बाबा देख लेते हैं, फिर वहाँ से चले जाते हैं और लकड़ी का एक गुटका लेते हैं, उसे कुछ बनाने में लग जाते हैं। दोस्तों आखिर ये बूढ़े बाबा उस लकड़ी से क्या बना रहे होते हैं, तो फिर आपको वीडियो के आखिर में पता चलेगा। मगर एक लाइक और सब्सक्राइब इस बूढ़े बाबा के मेहनत के लिए आप जरूर करें। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं, काफी मेहनत के बाद वो जो बूढ़े बाबा एक लकड़ी से कंगन वहाँ पे रेडी कर देते हैं, फिर उस लकड़ी से एक बॉक्स भी रेडी करते हैं, फिर बॉक्स में कंगन को रख के जाकर उस बूढ़ी माँ को देते हैं और बूढ़ी माँ कंगन पा के बहुत खुश हो जाती है।